तो फाइनली जो काम स्टार्ट हो गया है। आपको भी कुछ टक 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 की आवाज़ आ रही है ना स्टीयरिंग घुमाते हुए। इस पे तो पार्ट आ गया है भाई, जो है खोल रहे हैं इसे। कितने का पार्ट है ये? 18,000 रुपये। 18,000। तो आप ये देख लो, 18,300 कुछ रुपए का ये पार्ट है। एकदम एक्सटेंड वारंटी करा ले करो। 18,000 रुपये का पार्ट भाई देखो मेरा फ्री में चेंज हो रहा है। ये आवाज़ जो आ रही है ना, वो मेरे को ये बता रही है कि यहाँ से आ रही है, थोड़ी सी जो अलग आई है। लेटेस्ट में ये लेटेस्ट वाली आई है इसके अंदर। तो मेरा नाम है सुमित कटारिया। तो फाइनली जो है आज मैं इसकी स्टेयरिंग रॉड लगवाने जा रहा हूँ, जो कि मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो के अंदर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप पहले वो वीडियो देख लीजिए कि मेरी गाड़ी की स्टेयरिंग रॉड जो कॉलम होता है, कॉलम रॉड जो कहते हैं जिसे, उसके अंदर जो कुछ दिक्कत आ गई थी, टक टक आवाज़ आ रही थी। खैर मैं अभी सुना नहीं सकता आपको, क्योंकि भाई बहुत ही मतलब उनको भी यही इशू हो रहा था कि इतनी देर जो है पार्ट आने में इसलिए ही लग गया था, क्योंकि वो आवाज़ जो है ना उनको भी पता नहीं चल रही थी। तो इसलिए जो है एक्सटेंडेड वारंटी के अंदर वो पार्ट पास नहीं हो पा रहा था। तो अभी मैं आपको जो थोड़ा सुनवा नहीं सकता, पर आपको अगर कोशिश करूँ तो मतलब आवाज़ आ रही है। कहने का मतलब ये है वो चेंज होएगा ही होएगा। तो अब मैं जो है सर्विस सेंटर जा रहा हूँ। पार्ट का जो अप्रूवल आ गया है, तो अब जो है मैं जो भी इसका रहेगा, जैसे भी रहेगा सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। और जो है मतलब किस तरीके से जो है पार्ट लगेगा। वैसे लगने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगने का, 15-20 मिनट के अंदर पार्ट लग जाता है। वो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। पर हाँ, पार्ट बहुत महंगा है। और 20 करीबन मतलब 17-18 हज़ार रुपये का मेरे को बता रहे थे। बाकी मेरे को ठीक से कंफर्म नहीं है। जब इसका बिल जो होगा ना, वो मैं आपको एक बार दिखा दूंगा। वैसे बिल तो 0 का ही आना है, ऐसा कुछ बिल तो आना है, क्योंकि एक्सटेंडेड वारंटी में है। और मैं आपको जो एक एडवाइस और दूंगा कि भाई देखो, अगर आप जो नई गाड़ी ले रहे हो तो यार एक्सटेंडेड वारंटी ज़रूर करा लिया करो। एटलीस्ट 2 साल की तो करा लिया करो। और टाटा की गाड़ी है तो थोड़ा बहुत तो करा ही लो यार, थोड़ा बहुत तो इशू आ ही जाता है। बाकी कोई सी भी गाड़ी के अंदर इशू देखो आ जाता है। बाकी यार हैरियर भाई, इस गाड़ी की रोड प्रेजेंस ब्लैक के अंदर अल्टीमेट है भाई। मतलब सीरियसली इस गाड़ी से ज़्यादा बढ़िया रोड प्रेजेंस मुझे ना ही स्कॉर्पियो की लगती, ना ही एक्सयूवी की लगती। अल्टीमेट है भाई। कमेंट सेक्शन में आप बताना कि आपको जो है हैरियर और सफारी ब्लैक एडिशन कैसी लगती है। खैर चलिए हम इस पर बात करते हैं। अब मैं जो है सर्विस सेंटर पे पहुंचूंगा, फिर अब आपको दिखाऊंगा जो पार्ट हो सकेगा वो अब मैं आपको दिखाई दूंगा। दूसरी एक चीज़ और, इसके जो है मतलब यह लैच खराब हो गई है। आप ये देखें ना, लॉक की लैच, ये देखो अभी भी ओपन है, गाड़ी चल रही है। और देखो सारे के सारे डोर लॉक्ड है, बट ये डोर लॉक्ड नहीं है। आप देखो तो इसकी लैच खराब हो गई, जिसकी वजह से इसकी सेंटर लॉक ठीक से काम नहीं कर रही है। वो भी मैं जो एक्सटेंड वारंटी के अंदर कवर कराने की कोशिश करूंगा भाई, जो भी इसका मतलब रहेगा। बाकी मैंने जो इसके ऊपर एक वीडियो बनाई है, अगर आप चाहोगे तो मैं वीडियो जो है आपको दिखा दूंगा किस तरीके। बाकी अगर मैं ये सोच रहा हूँ कि भाई जो प्रॉब्लम आई है लैच के अंदर वो, और जो सॉल्यूशन हुआ है, जो चेंज हुआ है, दोनों की कंबाइन वीडियो बना दूँ, या फिर आप अगर चाहोगे तो मैं पहले जो है प्रॉब्लम की वीडियो बना दूंगा, उसके बाद जो इसका जो भी चेंज होएगा उसकी वीडियो बता दूंगा। क्योंकि यार देखो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, ऐसे यूट्यूब पे कोई वीडियो पड़ी नहीं है इस चीज़ की। मेरे को भी जो इशू होता है, मैं सोच रहा था, मैंने कहा यार डाल देता हूँ, अगर किसी को ये इशू फेस हो रहा होगा तो उसकी थोड़ी सी देखो यार हेल्प हो जाएगी। बाकी देखो यार मौसम बहुत जो है मतलब ऐसा हो रहा है, आप देखो काफ़ी जो है मतलब ख़राब हो गया। पर कोई बात नहीं भाई, आपके लिए जो कंटेंट तो बनाना है। बाकी मैं विंडो क्लोज ही कर देता हूँ। तो चलिए अब मैं मिलता हूँ आपको सर्विस सेंटर में। क्या क्या इसका जो प्रोसेस रहता है, क्या होता है क्या नहीं, सब कुछ जो है मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो फाइनली जो काम स्टार्ट हो गया है। पुरानी वाली जो कॉलम रॉड निकल रही है इसकी, जो कि भाई निकाल रहे हैं। बाकी यहाँ भजन चल रहे हैं तो थोड़ा सा कॉपीराइट का इशू आएगा। तो मैं मेन पार्ट आपको दिखा दूँगा कि क्या क्या इसके अंदर हो रहा है। फिलहाल जो पुरानी वाली निकाल रहे हैं और नई वाली जो है वो लेने गए हैं वहाँ, मतलब जहाँ पे इनका रहता है जो भी है, तो यहाँ जो चेंज हो रही है। बाकी अगर आपको भी कुछ टक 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 की आवाज़ आ रही है ना स्टीयरिंग घुमाते हुए इस तरीके से ऐसे कुछ, तो समझ जाओ कि भैया आपकी कॉलम रॉड में भी परेशानी हो सकती है। तो चलिए जब जो है रॉड आती है फिर मैं आपको दिखा देता हूँ। पार्ट आ गया है भाई, जो है खोल रहे हैं इसे। तो ये पार्ट है, ये देख रहे हो आप। ये भाई कितने का पार्ट है ये कम से कम? भाई कितने का होगा ये? कितने का पार्ट है ये? डब्बे पे तो लिखा है 18,000 रुपये। 18,000। तो आप ये देख लो 18,300 कुछ रुपए का ये पार्ट है, जो कि ये जून की मैन्युफैक्चरिंग है और ये चेंज हो रहा है। तो भाई इसलिए मैं बोलता हूँ एक्सटेंडेड वारंटी करा लिया करो। 18,000 रुपये का पार्ट भाई देखो मेरा फ्री में चेंज हो रहा है।
अब आप देखो ये छोटा सा पार्ट है, मतलब ऐसा कुछ बड़ा नहीं भाई। इसे खोल के दिखाना, खोल तो लूँ। ये देखिए जो भी देखो आपके सामने दिखा रहा हूँ मैं, कोई छुपाता नहीं कि भाई टाटा की सर्विस ऐसी है वैसी। 15 मिनट के अंदर मेरी गाड़ी यहाँ लगा दी इन्होंने। ये देखो ये रहा, ये गिर गया इसका। ये देखिए ये इतना सा पार्ट 18,000 रुपये का पार्ट है ये देखिए। चलिए अभी इसे इंस्टॉल होने देते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, वो जो टक टक की आवाज़ जो आ रही है ना, वो मेरे को ये बता रही है कि यहाँ से आ रही है। तो अगर आपको क्लियर ही बताऊँ ना, देखो यहाँ कहीं से ये चीज़ पार्ट ना मूव होता है। वो टक टक की जो आवाज़ है वो कहीं यहाँ से है। खैर चलो कोई नहीं यार, मेरा पार्ट चेंज हो रहा है वो है। बाकी जो है मैं इसका भी क्लेम लूँगा कि भाई ये जो है लॉक नहीं हो रही है गाड़ी, तो इसका जो लैच डलेगा, लैच जो है कुछ टाइम बाद मैं कराऊँगा। फ़िलहाल तो ये कराऊँगा, ये हो ही रहा है। चलिए आगे की अपडेट बताता हूँ मैं। पुरानी वाली जो है इसकी ये रही, जो सिल्वर कलर की थी, और नई वाली थोड़ी सी जो अलग आई है। थोड़ी अलग है ना ये लेटेस्ट में है। ये लेटेस्ट वाली आई है इसके अंदर। देखा ना एक बार ऐसे करके। हाँ तो ये पुरानी वाली है जो निकली है, और ये नई वाली है। तो आप खुद ही देख लो, तो थोड़ा सा अपग्रेड भी हो गया इसमें। तो ये पुराना था, ये नया पार्ट है। ये चीज़ की कुछ आवाज़ कर रही थी यहाँ। बाकी और पता चलेगा जब गाड़ी जो है स्टार्ट होगी, चलेगी, कि भाई यही इसके अंदर इशू है या फिर और कुछ भी है जो टक टक आवाज़ आ रही है इसमें। खैर चलो अब इसको लगने देते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। अब अपडेट ये है, मैं सर्विस सेंटर से निकल आया हूँ। गाड़ी जो है ओके हो गई है। जो पहले आवाज़ आ रही थी टक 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 टक, अब वो नहीं आ रही है। मैं एक बार आपको जो साइड में जो सुनवा भी देता हूँ, एक बार जो है मैं गाड़ी साइड में ले लेता हूँ और आपको जो सुनवा भी देता हूँ कि भाई अब जो है टक टक की आवाज़ कुछ भी नहीं आ रही है। खैर ये गाड़ी तो अल्टीमेट थी यार, एंडेवर। फोर्ड क्यों चली गई यार, अल्टीमेट प्रोडक्ट थे फोर्ड के। तो ये देखिए अब कोई ऐसी आवाज़ नहीं आ रही, और पहले जो स्टीयरिंग भी पहले से जो स्मूथ हो गया है इसका। तो अब जो ऐसी कुछ इसके अंदर आवाज़ें बहुत माइनर सी है, पर वो कह रहे हैं कि यार देखो सब में ही आती है। तो मैंने कहा यार छोड़ो कोई दिक्कत नहीं, बहुत माइनर सी है, पर उससे कोई दिक्कत नहीं। पहले तो बहुत ज़्यादा इसमें टक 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 आवाज़ आ रही थी, जो कि महसूस भी हो रही थी। अब मैं बात कर लेता हूँ कि मेरे कितने पैसे लगे हैं। देखो मेरे लगे हैं 0, 1 रुपया नहीं लगा, क्योंकि एक्सीडेंट वारंटी। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि भाई एक्सीडेंट वारंटी करा ले करो, क्योंकि देखो यार 18,500 रुपये की जो है, मतलब समथिंग था ऐसी, 18,300 कुछ रुपये का था पार्ट। मैंने आपको दिखा भी दिया है। वो पार्ट मेरा एक्सीडेंट वारंटी में कवर हो गया। अगर मेरी जो एक्सीडेंट वारंटी ना होती तो मेरी जेब से जाते। और प्लस वो जो पार्ट ना पहले से मॉडिफाइड भी होके आया है। मैंने आपको जो दिखाया भी है कि भाई अलग अलग है, क्योंकि क्लियर दिखाता हूँ यार मैं अपनी वीडियोस में कि भाई जो हो रहा है वो आपके सामने हो रहा है, जो दिक्कत आएगी आपके सामने आएगी। मैं थोड़ा सा बस कट भी इसलिए ले लेता हूँ कि भाई क्या चल रहा है क्या नहीं, वीडियो ना बड़ी हो, इस वजह से मैं कट लेता हूँ। मेन हाईलाइट जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अगर किसी भाई को इस तरीके का इशू आ रहा है तो भैया अपनी कॉलम रॉड या तो चेक करा लो, या फिर एक्सीडेंट वारंटी में चेंज करा लो, या फिर अपनी वारंटी के अंदर चेंज करा लो। क्योंकि भाई देखो बहुत महंगा पार्ट है। मैं तो इमेजिन कर रहा हूँ कि भाई अगर ना होती वारंटी तो क्या होता। तो मैं इसलिए आपसे बार बार जोर डाल रहा हूँ इस बात पे कि भाई वारंटी एक्सटेंड ज़रूर करा लेना अपनी। अगर जिनकी निकल गई देखो उनका तो कुछ हो नहीं सकता। बाकी जो ड्राइव भी थोड़ा सेफ करे करो, थोड़ा बहुत ड्राइविंग से भी जो इस तरीके के इशू आ जाते हैं कि भाई आवाज़ आ जाती है। बाकी आपको पता है आजकल सड़कों में गड्ढे नहीं, गड्ढों में सड़क है। तो यही था अपडेट कि भाई जो स्टीयरिंग की जो इशू था वो चला गया। बाकी जो इसका जो है वो आएगा भी। मैंने आपको जो लॉक वाला इसका बताया कि इसका लॉक ठीक से काम नहीं कर रहा है, ड्राइवर साइड का जो लैच ख़राब हो रहा है। वो जो कह रहे हैं कि भाई अभी हम एकदम से जो है वो नहीं डाल सकते, मतलब रिक्वेस्ट नहीं डाल सकते। 5-10 दिन बाद जो है मैं इसका मतलब ये भी एक्सटेंड वारंटी में चेंज हो जाएगा। मैंने कॉस्ट पूछी थी 2300-2400 रुपये का था, तो मेरा जो है ये भी चेंज हो जाएगा एक्सटेंड वारंटी का ना। तो इसको भी मैं करा लूँगा कि लैच जो है ये चेंज हो जाएगा। तो यही था अपडेट कि भाई मेरी जो है कॉलम रॉड जो थी वो चेंज हो गई है, ये होना है। बाकी अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे आप पूछ सकते हैं। और मेरे से अभी तो कुछ रह नहीं गया। बाकी जो चैनल पे यार सपोर्ट दिखाओ, थोड़ा बहुत सब्सक्राइब करो। बाकी हाँ एक चीज़ और,
बहुत से लोगों ने ना चैनल को सब्सक्राइब तो कर रखा, बेल आइकन जो ऑल पे नहीं कर रखा, जिससे जो नोटिफिकेशन नहीं जाती और आप मेरी वीडियो आप तक ना पहुंच नहीं पाती। तो ये आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ जो आपने बेल आइकन है ना उसको ऑल पे कर लीजिए, क्योंकि आपको पता नहीं चलता और इतनी अच्छी अच्छी वीडियोस आपसे रह जाती हैं। तो यहीं करता हूँ मैं वीडियो को एंड। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।